Hello, kids. This is Mentor Neetu. Now we are doing Cyber Creators Computer Book by Brain Root Class 4, Chapter 4, Formatting Text in MS Word 2021. So in this chapter, what we are doing? So in this chapter, you will learn changing text styles and color, changing the font type and size, applying bold, italics and underline effects, changing text color, changing text case, changing text alignment, applying superscript and subscript effects, creating a bullet or numbered list, and applying borders and shading. Okay, so before we begin, write down the steps of starting MS Word 2021 in the space given below. आपको पहले लिखना है कि हम MS Word start कैसे करते हैं. You have done earlier in your class, so you can give the answer of this question. So, next is changing the appearance of a document to make it look attractive is called formatting. फॉर्मेटिंग क्या होता है, उसको चेंज करना, डॉक्यूमेंट को, उसकी प्रेजेंटेशन को चेंज करना. यू कैन क्रिएट एन अपीलिंग डॉक्यूमेंट बाय चेंजिंग द फॉन्ट एंड द साइज, हाइलाइटिंग सर्टेन वर्ड्स, एडजस्टिंग द लाइन स्पेसिंग, जो उनके बीच का स्पेस है उसको, लाइन में जो भी वर्ड्स के बीच में स्पेस है उसको हम एडजस्ट कर सकते हैं, सेटिंग मार्जिन एंड टैब्स. Then aligning text on a page, alignment like right पे लाना है या left पे लाना है या center में लिखना है, so we can do it. Creating bullet numbered list, उसको हम numbering कर सकते हैं. Suppose उसमें कुछ points हैं, उसमें हम bullets यानी उसमें जैसे arrow type हम use कर सकते हैं. And changing text case, उसको हम change कर सकते हैं text का case, यानी उसको capital letter में लिखना है या small में लिखना है, we can do it. And applying border, border कैसे हमें देना है, thickness उसकी कैसे रखनी है, we can do all these things by using this one. So now, changing text styles and color. First हम बात करते हैं कि उसके style को कैसे change करना है और color को कैसे change करना है. Formatting effects can be applied using the home tab. हम कौन सा tab use करेंगे, home tab, which has copying and moving options, clipboard group, font formatting option, font group, and paragraph formatting option, yani paragraph group, and text style option, yani style group, and finding, replacing, and selecting option, yani editing group. तो आप इसमें बहुत सारे groups भी हैं, वो सारी चीजें हैं, जब आप करेंगे इट वुड बी मोर क्लियर टू यू. यू कैन सी वंस अगेन, फॉर्मेटिंग इफेक्ट्स कैन बी अप्लाइड यूजिंग द होम टैब. हमें होम टैब यूज करना है विच हैज कॉपिंग एंड मूविंग ऑप्शन, यानी क्लिपबोर्ड ग्रुप में कॉपी एंड मूविंग ऑप्शन है, फॉन्ट फॉर्मेटिंग ऑप्शन है फॉन्ट ग्रुप में, पैराग्राफ फॉर्मेटिंग ऑप्शन है पैराग्राफ ग्रुप में, टेक्स्ट स्टाइल ऑप्शन है स्टाइल ग्रुप में, and finding, replacing and selecting options hai hamari editing group mein. I hope it's clear to you. So see, the next is like this. Aapki screen ke upar aapko aise dikhai dega, jab humne home button pe press kiya, jab humne home, isme dekho file ke baad home given hai, humne home pe click kiya to aapke paas ye sab ग्रुप्स आ जाएंगे. जैसे ये फॉन्ट ग्रुप आ गया, हेयर क्लिपबोर्ड ग्रुप आ गया जिसमें मूविंग है और कॉपिंग ऑप्शन है, जैसे कॉपी पेस्ट, कट कॉपी पेस्ट दे रखा है इसमें, इसमें आ गया आपका फॉन्ट ग्रुप आ गया, ठीक है. सो एंड पैराग्राफ ग्रुप आ गया जिसमें आप अलाइनमेंट कर सकते हैं. तो ऐसे आपके पास काफ़ी सारी चीज़ें हैं, जब आप देखेंगे इट वुड बी मोर क्लियर टू यू. नाउ changing the font type and size. The characters of a specific size and design used for typing the text are called font. जो हम character use कर रहे हैं, चाहे number use कर रहे हैं, letters use कर रहे हैं, उनका size भी होता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं font.
Then Word provides various types of font options. When you open Word, the text appears in the default font type, that is Calibri, yani body, with 11 point size. जब आप वर्ड जब आप कंप्यूटर ओपन करेंगे उसमें वर्ड ओपन करेंगे तो जो ऑलरेडी गिवन है हमारे पास बाय डिफॉल्ट वो क्या गिवन होता है दिस फॉन्ट टाइप Calibri जिसको हम बॉडी भी बोलते हैं और इसका साइज कितना है 11 पॉइंट ओके देन टू चेंज द फॉन्ट टाइप एंड साइज फॉलो दीज स्टेप्स द फर्स्ट वन सेलेक्ट द टेक्स्ट क्लिक ऑन द होम टैब हमने होम टैब पे क्लिक किया देन Click on the drop-down arrow next to the font box in the font group. A list of fonts appears. जैसे I told you, font group में काफी सारे आपके पास font sizes आ जाएंगे different type के. अभी हम उसके बारे में पढ़ेंगे. Then choose the desired font from the displayed font list. Observe the change. आपने जो भी choose करना है, उसपे click करेंगे और आप change देखेंगे. राइट देखो इसमें इन्होंने दिया हुआ है हमें Calibri अभी हमारे पास जो बाय डिफॉल्ट है वो क्या होगा Calibri गिवन होगा उसके बाद यहाँ पे सारे इन्होंने नेमिंग दिए हुए हैं जो डिफरेंट टाइप के फॉन्ट्स हैं ठीक है सो चूज द डिजायर्ड फॉन्ट फ्रॉम द डिस्प्लेड फॉन्ट लिस्ट ऑब्जर्व द चेंज देन यू कैन ऑल्सो चेंज द साइज ऑफ द टेक्स्ट बाय क्लिकिंग ऑन द ड्रॉप डाउन एरो Next to the font size box and select the desired size of the font. इसमें size भी होगा हमारे पास हम उसमें जैसे इसको drop down इसको हम नीचे लेके आएंगे तो इसमें sizes number हैं 24, 25, 26, 40 like this. तो वो आपने अपनी मर्जी से जो भी आपने choose करना है you can do it. Okay? Now, to apply any font style effects, follow the given steps. अब हमें कुछ इफेक्ट देना है, then what to do? The step one, select the text. हमने टेक्स्ट को सेलेक्ट किया, then click on either bold, italic और ये underline in the font group on the home tab. ठीक है, जो भी हमें इफेक्ट देना है, उसके अकॉर्डिंग हम चूज कर सकते हैं. Word also provides some more formatting option which can be selected from the font dialog box. To open the font dialog box, click on the font dialog box launcher in the font group on the home tab. और भी fonts available हैं हमारे पास जो भी हमें use करना है हम click करेंगे font पे home tab में तो आपके पास different type के fonts आ जाएंगे जो भी आपने use करना है you can use it आप उस पर click करके देख सकते हैं कि कौन सा effect आ रहा है अगर आपको अच्छा नहीं लग रहा then you can change the other one right so changing text color word provides an option to change the color of the text हम text का color भी change कर सकते हैं to change text color follow these steps The first one, select the text and click on the home tab. हम आ जाएंगे home tab पे. Then click on the drop down arrow next to the font color like this button. Select the desired color from the displayed color palette. You can also make customized color by selecting the more colors option. तो आपने क्या करना है? Font में आके उसमें font color आ जाएगा. उस पे आपने click करना है. तो आपके पास डिफरेंट टाइप के कलर्स अवेलेबल होंगे अगर जैसे आपने और कलर्स चूज करने हैं तो आप मोर कलर्स पे क्लिक कर सकते हैं देन यू हैव सो मैनी ऑप्शंस राइट नाउ चेंजिंग टेक्स्ट केस यू कैन चेंज द केस ऑफ द एग्जिस्टिंग टेक्स्ट विदाउट रिटाइपिंग इट इन माइक्रोसॉफ्ट वर्ड To do so, select the text and choose the change case button available in the font group. A font group में एक button available है change case. Change case means जैसे किसी letter को हमें capital लिखना है या small लिखना है तो हम उस button की help से कर सकते हैं. So see, Word provides five types of case conversions which are as follow. हमारे पास five types के case conversion हैं. हम कैसे कर सकते हैं? Change case option. The first is sentence case. अब इसकी explanation है इसमें क्या होता है और इसकी example is also given. तो देखो first one is sentence case. यानी हमें sentence की form में
इट कैपिटलाइज द फर्स्ट लेटर ऑफ द सिलेक्टेड सेंटेंस. जो भी हमने सेंटेंस सिलेक्ट किया है उसका जो फर्स्ट वर्ड है वो क्या हो जाएगा, उसका फर्स्ट लेटर, फर्स्ट वर्ड का फर्स्ट लेटर जो है वो क्या हो जाएगा, कैपिटल. लाइक दिस इज अ टेस्ट डॉक्यूमेंट. नॉर्मली अपनी जो भी हमारी डेली रूटीन है हम ऐसे यूज करते हैं सेंटेंस को, दिस इज अ टेस्ट डॉक्यूमेंट, राइट. सो आपका जो फर्स्ट है सेंटेंस केस वो नॉर्मल जो सेंटेंस आप यूज करते हो उस फॉर्म में आ जाएगा. देन द सेकेंड इज लोअर केस. इट कन्वर्ट्स द सिलेक्टेड टेक्स्ट टू लोअर केस. जो आपने टेक्स्ट सेलेक्ट किया है वो लोअर केस में कन्वर्ट हो जाएगा. कैसे, दिस इज अ टेस्ट डॉक्यूमेंट. यानी जितने भी सारे वर्ड्स हैं उसके सारे लेटर्स हैं वो स्मॉल आ जाएंगे लोअर केस में, राइट. देन अपर केस, देखो इन्होंने अपर केस को ऑल कैपिटल, सो इट कन्वर्ट्स द सिलेक्टेड टेक्स्ट टू अपर केस. मीन्स जितने भी वर्ड्स हैं वो सारे क्या आ जाएंगे, कैपिटल में. दिस इज अ टेस्ट डॉक्यूमेंट, ऑल आर कैपिटल लेटर्स, ठीक है. देन कैपिटलाइज ईच वर्ड. अब जैसे आपको समझ आ रहा है इससे कैपिटलाइज ईच वर्ड यानी हर एक वर्ड को कैपिटल करना. कैसे, इट चेंजेस द फर्स्ट लेटर ऑफ ईच सेलेक्टेड वर्ड टू अपर केस. यानी दिस इज अ टेस्ट डॉक्यूमेंट. जितने भी वर्ड यूज हो रहे हैं उन सबका फर्स्ट लेटर जो है वो क्या है, कैपिटल. तो ये क्या है, कैपिटलाइज ईच वर्ड यानी हर वर्ड के फर्स्ट लेटर को कैपिटल बनाना, राइट. देन टूगल केस, देखो ये कैसे लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं इसका जो फर्स्ट लेटर है वो स्मॉल है टी और फिर कैपिटल है. ऐसे सेकेंड वर्ड में केस में सी स्मॉल है देन कैपिटल. सो इट कन्वर्ट्स द केस ऑफ एवरी सिलेक्टेड कैरेक्टर इन रिवर्स मैनर. दैट इज अ कैपिटल लेटर विल कन्वर्ट इन टू लोअर केस एंड वाइस वर्सा. जो कैपिटल लेटर है वो स्मॉल लेटर बन जाएगा और जो स्मॉल लेटर है वो कैपिटल लेटर. सो लाइक दिस, दिस देखो दिस का जो टी है वो आ गया स्मॉल और बाकी बन गए कैपिटल. दिस इज अ टेस्ट में टी आ गया फर्स्ट टी स्मॉल और बाकी कैपिटल. डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट का डी इज स्मॉल एंड द रेस्ट आर कैपिटल. तो वो किससे होगा, वो आपका टूगल केस से. ओके, आई होप इट्स वेरी इंटरेस्टिंग एंड ईजी, है ना. सो द फर्स्ट वन लाइक हियर, सेंटेंस केस, लोअर केस, अपर केस, कैपिटलाइज ईच वर्ड, टूगल केस. सेंटेंस केस में जो सिंपल सेंटेंस हम लिखते हैं वैसे बन जाएगा. लोअर केस में क्या होगा, ऑल लेटर्स क्या हो जाएंगे, स्मॉल हो जाएंगे. और अपर में क्या होगा, जो ऑल लेटर्स हैं वो कैपिटल हो जाएंगे. एंड कैपिटलाइज ईच वर्ड में क्या होगा, हर एक वर्ड का जो फर्स्ट लेटर है वो कैपिटल आएगा. एंड टूगल केस में क्या होगा, जो फर्स्ट लेटर है वो स्मॉल बन जाएगा और रेस्ट लेटर्स क्या बन जाएंगे, कैपिटल. ओके, सो इट्स वेरी इंटरेस्टिंग. नाउ चेंजिंग टेक्स्ट अलाइनमेंट. मीन्स अलाइनमेंट रेफर्स टू द पोजिशनिंग ऑफ द टेक्स्ट ऑन अ पेज. इट इज ऑलवेज बेटर to set the alignment before typing. You can also select an entire document and then change the alignment of the text. जब भी हम typing start करते हैं तो हम देखते हैं कि वो कहाँ पर उसको left लिखें या right लेके जाएं. Means उसकी जो presentation है it must be accurate. तो उसको हम बोलते हैं text alignment. So Word provides four types of alignments which are as follow. हमारे पास four types के alignments हैं. Align left. It places the selected text towards the left margin. By default the text is aligned to the left margin. अगर हम वैसे लिखना start करेंगे तो हमारा automatically जो text है वो left margin पे ही aligned होगा. Then center. It sets the text in the center of the left and right margins. This alignment is mostly used for titles and headings. जब हम heading देते हैं या जैसे paragraph हम कुछ लिख रहे हैं तो उसका जो हम title है heading है हमेशा हम center में लिखने की try करते हैं, अपनी copy में भी अपनी notebook में भी. The same way center जो alignment है वो किसके लिए use होती है, mostly titles के लिए.
aligned right. This aligns a selected text towards the right margin. It is often used for placing dates or reference numbers in a document. हमें कोई डॉक्यूमेंट हम लिखते हैं उसमें डेट मेंशन करते हैं या नंबर मेंशन करते हैं तो हम राइट हैंड साइड पे लिखते हैं. तो सेम हियर अलाइंड राइट. नाउ जस्टिफाई इट प्लेसेस द टेक्स्ट इवनली बिटवीन द लेफ्ट एंड द राइट मार्जिन. इट इज मेनली यूज फॉर डिजाइनिंग बुक्स मैगजीन्स एंड न्यूज़पेपर्स. जो हम बुक्स लिखते हैं या मैगजीन्स में आप देखते हैं प्रॉपर अच्छे से लिखा होता है. दैट इज द justify means ये left और right के बीच में accurately. So that is justify. So align left, center, align right and justify. So next is to align the text, follow these steps. The first one, select the text, click on any desired alignment button in the paragraph group on the home tab. Observe the change in the text alignment. आपने क्या करना है, टेक्स्ट पे आए, फिर आपने होम बटन पे क्लिक किया, फिर आप आ जाएंगे फॉन्ट ग्रुप में, फॉन्ट साइजेस है. अब हम अलाइनमेंट करना है तो हम आ जाएंगे पैराग्राफ ग्रुप में जिसमें डिफरेंट अलाइनमेंट्स गिवन है. जो भी आपने अलाइन करना है आप उस पर क्लिक कर सकते हैं. ओके, एंड आपको दिख सकता है यहाँ पे पैराग्राफ में ये गिवन है अलाइनमेंट्स. तो हम अपने अकॉर्डिंग जो भी हमें करना है वी कैन डू इट. राइट, यहाँ पे टाइटल भी गिवन है, हेडिंग वन, हेडिंग टू. राइट, सो द नेक्स्ट इज वन टिप इज गिवन फॉर यू. द कीबोर्ड शॉर्टकट्स ऑफ वेरियस अलाइनमेंट ऑप्शंस आर एज फॉलो. अलाइन लेफ्ट, कंट्रोल प्लस एल भी हम कर सकते हैं इंस्टेड ऑफ गोइंग टू पैराग्राफ ग्रुप. होम टैब पे जाने की बजाय या फिर पैराग्राफ ग्रुप में जाएंगे तो हम अपना शॉर्टकट भी यूज कर सकते हैं. दैट इज कंट्रोल प्लस एल, एंड सेंटर के लिए कंट्रोल प्लस ई, अलाइन राइट के लिए कंट्रोल प्लस आर, जस्टिफाई के लिए कंट्रोल प्लस जे. देखो लेफ्ट है कंट्रोल प्लस एल, एल फॉर लेफ्ट, राइट में कंट्रोल प्लस आर, आर फॉर राइट, सेंटर के लिए डिफरेंट है कंट्रोल प्लस ई, वो आप याद रखना, एंड जस्टिफाई के लिए कंट्रोल प्लस जे. नाउ अप्लाइंग सुपरस्क्रिप्ट एंड सबस्क्रिप्ट इफेक्ट्स. सुपरस्क्रिप्ट एंड सबस्क्रिप्ट ये क्या होता है, जैसे आप अपना, अब आप आगे जब बड़ी क्लासेस में जाएंगे मैथ्स में या साइंस में कुछ टर्म्स यूज करेंगे. लाइक आपने कभी देखा होगा एक्स स्क्वायर, CO2 हम साइंस में पढ़ेंगे ऐसे. तो ये क्या है हमारा सुपरस्क्रिप्ट, और ये क्या है हमारा सबस्क्रिप्ट. जो ऊपर आएगा वो सुपर, जो नीचे आएगा दैट इज सबस्क्रिप्ट. द सुपरस्क्रिप्ट ऑप्शन प्लेसेस द सिलेक्टेड टेक्स्ट स्लाइटली अबव द बेस लाइन, एंड ऑन द कंट्रेरी द सबस्क्रिप्ट ऑप्शन प्लेसेस द सिलेक्टेड टेक्स्ट स्लाइटली बिलो द बेस लाइन एंड मेक्स इट अपीयर smaller than the rest of the text. जिनका साइज है थोड़ा छोटा हो जाता है बाकी टेक्स्ट की बजाय. सो टू अप्लाई द सुपरस्क्रिप्ट इफेक्ट टू द टेक्स्ट फॉलो दी स्टेप्स. हमें इसके लिए क्या करना पड़ेगा, लेट्स सी. टाइप C2 एंड सेलेक्ट टू फ्रॉम इट. हमने क्या किया, C2 टाइप कर दिया सिंपली टेक्स्ट में और 2 को सेलेक्ट कर दिया. जैसे ये देखो इन्होंने C2 टाइप किया सिंपली, पहले C2 टाइप किया होगा और फिर 2 को सेलेक्ट किया होगा माउस की हेल्प से. देन क्लिक ऑन द सुपरस्क्रिप्ट बटन प्रेजेंट अंडर द फॉन्ट ग्रुप ऑन द होम टैब. अब होम टैब में हमने देखा था फॉन्ट ग्रुप इज अवेलेबल, वहाँ पे हमें दिखाई दिया है सुपरस्क्रिप्ट, तो हमने उस पर क्लिक कर दिया. You will notice that 2 will be placed above the baseline. तो उससे क्या हो जाएगा, ये 2 automatically ऊपर चला जाएगा. Right? Then, like this, you can do subscript. Similarly, you can apply the subscript effect to the text by clicking on the subscript button. So, see here what to do. So now let us do write down the shortcut keys for the following. As I told you, align left. Align left के लिए हम क्या करेंगे, you know very well, control CTRL, control plus L. Align right के लिए control plus R.
सेंटर के लिए कंट्रोल प्लस ई एंड जस्टिफाई के लिए कंट्रोल प्लस जे. ओके नाउ क्रिएटिंग अ बुलेटेड और नंबर्ड लिस्ट. जब हमें कोई लिस्ट बनानी होती है तो हम उसकी नंबरिंग करते हैं और हम उसमें बुलेट्स भी यूज कर सकते हैं. सी हाउ यू कैन फॉर्मेट लिस्ट इन अ डॉक्यूमेंट बाय यूजिंग बुलेट्स एंड नंबर्स. अ बुलेट इज अ स्मॉल ग्राफिक सिंबल दैट इज एडेड बिफोर एन आइटम इन अ लिस्ट. बुलेट को हम क्या करते हैं, जैसे ये है, आपने कुछ लिखा है उसके आगे आपने कुछ एक सिंबल बना दिया, ऐसे एरो सा बना दिया. That is what? That is bullet. Okay. So, you can format list in a document by using bullets and numbers. A bullet is a small graphic symbol that is added before an item in a list. So, to apply bullets to the text, follow these steps. The first one, select the text and click on the bullets option in the paragraph group. Paragraph group mein hamare paas बुलेट्स ऑप्शन गिवन है. जैसे अलाइनमेंट था ऐसे उसमें बुलेट्स भी गिवन है. सो पैराग्राफ ग्रुप ऑन द होम टैब सेलेक्ट द बुलेट स्टाइल ऑफ योर चॉइस फ्रॉम द बुलेट लाइब्रेरी. उसमें एक बुलेट लाइब्रेरी अवेलेबल है जिसमें हम अपनी चॉइस का बुलेट सेलेक्ट कर सकते हैं. ओके Now, the next you will find that the selected text is bulleted and the indents are automatically adjusted to separate the text from the bullets. देखो इन्होंने पैराग्राफ पहले होम टैब पे गए, फिर उसमें पैराग्राफ ग्रुप आया, उसमें बुलेट्स थे तो उसमें बुलेट्स लाइब्रेरी है लाइक दिस. देखो इसमें एक सर्कल है विद ब्लैक कलर, एक है इसमें ऐसे सर्कल नो कलर, ऐसे स्क्वायर इज गिवन, ठीक है, ऐसे एरो गिवन है, ऐसे एक टिक गिवन है. तो आप कोई भी चॉइस का वॉट एवर यू लाइक आप उसको यूज कर सकते हैं. जैसे इन्होंने ये वाले बुलेट्स यूज किए हैं, इन्होंने एप्पल मैंगो डिफरेंट फ्रूट्स हैं उनके नेमिंग की है, उसके आगे इन्होंने बुलेट्स यूज कर दिया. अपनी चॉइस का आप यूज कर सकते हैं बट यू हैव टू गो टू फर्स्ट होम टैब और उसमें पैराग्राफ ग्रुप में बुलेट्स यू हैव टू सेलेक्ट. Okay, so similarly you can apply a numbered list to the text to apply the numbering effect on the text. Click on the numbering option in the paragraph group and select any list style of your choice. Number ke liye bhi hume home tab pe jana padega, fir paragraph group mein jana padega. Usme kya available honge? Hamare paas numbers given honge. Jaise bullets hai, aise numbers given hai. इस टाइप की ऑप्शन 1, 2, 3 इसको हम चूज कर सकते हैं एंड देन वी कैन यूज इट. ओके सो इट्स वेरी इजी. नाउ एक्स्ट्रा बाइट एक्सप्लोर द लाइन एंड पैराग्राफ स्पेसिंग ऑप्शन इन द पैराग्राफ ग्रुप ऑन द होम टैब. दिस ऑप्शन इज यूज्ड टू कंट्रोल द वर्टिकल स्पेस बिटवीन द लाइंस इन अ डॉक्यूमेंट बाय सेटिंग द स्पेसिंग बिफोर और आफ्टर द पैराग्राफ. आपने कोई पैराग्राफ राइटिंग करनी है तो आपने क्या करना है, पैराग्राफ ग्रुप में एक ऑप्शन अवेलेबल है लाइन एंड पैराग्राफ स्पेसिंग. उससे क्या होगा, जो वर्ड्स के बीच का जो गैप है स्पेस है वो सेम आएगा. ओके तो इट वुड लुक नाइस लाइक दिस. आप देख सकते हो प्रॉपर वे में आ रहा है. ठीक है सो द नेक्स्ट इज अप्लाइंग बॉर्डर्स एंड शेडिंग. So to improve the appearance and reading quality of the text, you can add a variety of border and shading effects to the paragraph and entire page. हम paragraph और page में एक effect दे सकते हैं borders जैसे. So the first one, select the text, click on the drop down arrow next to the borders button in the paragraph group on the home tab. वही home tab में जो paragraph group है उसमें हम कहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, बॉर्डर्स बटन पे. ठीक है सो यहाँ पे बॉर्डर्स बटन आएगा आपके पास तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं. देन सेलेक्ट द बॉर्डर्स एंड शेडिंग ऑप्शन फ्रॉम द डिस्प्लेड लिस्ट. जो लिस्ट में आप अपनी ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे इन्होंने ये शेडेड दे दिया, जो भी आपका टेक्स्ट था उसको शेडेड करने के लिए उसको सेलेक्ट किया एंड देन क्लिक वॉट एवर यू वॉन्ट उस पर क्लिक करके यू विल गेट द रिजल्ट. फाइन
Now, the borders and shading dialog box appears. Choose a box option present under the settings section and select the line style present under the style list box. आपके पास जो बॉर्डर आ गया उसके पास स्टाइलिंग आ जाएगी उसमें, तो आपने चूज करना है अपने अकॉर्डिंग. देन क्लिक ऑन द ड्रॉप डाउन एरो ऑफ द कलर ऑप्शन एंड सेलेक्ट एनी कलर ऑफ योर चॉइस फ्रॉम द डिस्प्लेड कलर लिस्ट. फिर आपने जो भी कलर चूज करना है उसमें कलर आ जाएगा आपके पास. दिस ऑप्शन इज अवेलेबल, राइट. एंड देन चूज अ लाइन विड्थ फ्रॉम द विड्थ सेक्शन. फिर आपके पास विड्थ वाला भी नीचे ऑप्शन है, उसमें आप लाइन की विड्थ सेलेक्ट कर सकते हैं. देन क्लिक ऑन द ड्रॉप डाउन लिस्ट ऑफ अप्लाई टू सेक्शन एंड सेलेक्ट द पैराग्राफ ऑप्शन एंड क्लिक ऑन द ओके एंड ऑब्जर्व द चेंजेस. तो जब आप ये सब कर लेंगे उसके बाद आपको चेंजेस दिखाई देगा कि व्हाट वी हैव डन, राइट. सो बाय डूइंग प्रैक्टिकली इट वुड बी मोर क्लियर टू यू. जितना आप प्रैक्टिकली करेंगे कंप्यूटर को, जितने आप इंटरेस्ट से करेंगे, आपको उतना जल्दी समझ आएगा, ठीक है. सो द नेक्स्ट इज कंप्यूटर मैनर्स. होल्ड बोथ आर्म स्ट्रेट इन फ्रंट ऑफ द बॉडी एट शोल्डर लेवल. आपको यू हैव टू सिट प्रॉपरली. ओपन योर हैंड्स पाम्स डाउन एंड स्ट्रेच योर फिंगर्स एज फार अपार्ट फ्रॉम ईच अदर एज पॉसिबल. Close your fingers to make a tight fist with the thumbs inside. The fingers should be slowly wrapped around the thumbs. And again open your hands and stretch the fingers. Repeat 10 times. Now let us rewind. Formatting means changing the appearance of a document to make it attractive. The font style options such as bold, italic and underline are used to emphasize the text. Alignment refers to the positioning of the text on a page. The superscript option places the selected text slightly above the baseline. The subscript option places the selected text slightly below the baseline and makes it appear smaller than the rest of the text. A bullet is a small graphic symbol that is added before an item in a list, right? So now we are doing the exercise. Check yourself. A part, take the correct option. The first one, the dash alignment is used to set the text evenly between the left and the right margin. Which one? That is justified. The second one, the font size option is available on the which tab? Home tab. And the third one, the dash is the default font available in Word, that is Cadbury Body. And the fourth one, which among the following option will you choose to change the case of the existing text? Which one? Change case. Okay? So, I hope it's clear to you. The next is filling the blanks. By default, the text is dash aligned in a document. Kaise aligned hota hai by default? Left. It is left aligned. Then, the second one, you can change the font size by clicking on the font size drop down button on the home tab. Hame home tab mein jana padega. The border button is available in the which group? Paragraph group. It is available in the paragraph group. And a dash is a small graphic symbol that is added before an item in a list. Kaun sa symbol hum use karte hain? A bullet. Now you can do true and false on your own. So the D part now answers the following question. The first one, name the different groups available in the home tab to format text. You can do it. The how will you change the font color in your document? You know very well. Hum home tab pe jayenge. Usme hum choose karenge font group and then we can change it. And then list the various changes case option available in Word. You know, as I told you, 5 cases hai, upper case, lower case, 5 I told you, you can do it. And the last is name the types of alignment available in Word. You know very well, left alignment, right alignment, justify, center, like this. So thank you for watching this video. Stay tuned with us till the next video. Have a nice day. Take care.